अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत कोटा मेल है जो आसाराम भाई के पास अवेलेबल है, जिनका लोकेशन है कोटा राजस्थान। और दोस्तों, कान की लंबाई, गला पट्टी वगैरह हर चीज़ आप लोग देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही शानदार है। और आसाराम भाई ने इसका प्राइस रखा है 40,000 रुपये दोस्तों। तो अगर किसी को इंटरेस्ट है तो वो डायरेक्टली बात कर सकता है। तो दोस्तों, जो कोई भी अगर इंटरेस्टेड है वो डायरेक्टली बात कर सकता है। ये अभी 7 दांत पे है, अगर किसी को चेक करना है तो वीडियो मांग सकते हैं दांत का। और 37 की इसकी हाइट है। हाइट के लिए भी आप लोग वीडियो मांग दीजिए ताकि जो भी डाउट है वो डाउट क्लियर हो जाएगा और एक्चुअल हाइट भी आप लोगों को पता चलेगी दोस्तों। और इसका वज़न आएगा लगभग 65 टू 70 केजी अंदाज़न वज़न है दोस्तों। मशीन पे वज़न नहीं किया हुआ है, तो इस बात का आप लोग ख़ास ख्याल रखें। और आसाराम भाई से आप लोग व्हाट्सएप पे ही चैट कीजिए, क्योंकि इतने सारे कॉल्स अटेंड करना पॉसिबल नहीं रहता है दोस्तों। आसाराम भाई को आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सएप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। वीडियो अराउंड 2-2.5 मिनट का है, तो वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपको जानवर अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर विथ योर ऑल फ्रेंड्स।